अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल चाल है? ठीक हो? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। और इसके अलावा हमारे पास जो है वो एंड्रॉयड मोबाइल का जैक वगैरह, माइक वगैरह, स्टिक वगैरह चेंज की जाती हैं। और इसके अलावा यूनिट भी चेंज किया जाता है। और डाउनलोडिंग, रिपेयरिंग और एसेसरीज़ का काम भी हमारे पास है। इसके अलावा रेंटे कार की सहूलत भी है। और साथ भाई का सीट पॉलिश का, टेपिंग का तसल्ली बख्श काम किया जाता है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। देखते रहें हमारा यूट्यूब चैनल। अल्लाह हाफिज़।